لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے سے مدینہ کے لیے ہجرت فرمائی تو اس وقت اللہ رب العالمین کا گھر یعنی خانہ کعبہ بتوں سے بھرا ہوا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل مکہ نے مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا اور آپ اللہ تعالیٰ کے حکم سے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے نکل رہے تھے اور ابھی مکہ آپ کو نظر آ رہا تھا تو آپ نے اپنے رخ کو پلٹا، مکے کی طرف رخ کیا اور فرمایا واللہ انکی لخیر ارض اللہ واحب ارض اللہ الی اللہ ولولا انی اخرجت منکی ما خرجت رواہ الترمذی۔ فرمایا آپ نے اللہ کی قسم تو اللہ کی تمام زمین سے افضل ہے، یعنی مکہ مکرمہ کو خطاب کر کے فرمایا کہ اے مکہ اللہ کی قسم تو تمام زمین سے افضل ہے اور اللہ کے نزدیک تمام زمین سے زیادہ محبوب ہے، اگر مجھے نکلنے پر مجبور نہ کیا جاتا تو میں یہاں سے کبھی نہ نکلتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکلے اور مدینہ کی طرف آپ نے رخ کیا اور مدینہ منورہ میں سکونت اختیار کی۔ 8 سال کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ انداز میں مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے۔ ہجرت سے لے کر مکہ فتح ہونے تک 8 سال کی جو تاریخ ہے، جو سیرت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس میں جس انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کی، جد و جہد کی، اللہ کی توفیق آپ کے شامل حال ہوئی اور اللہ کی ہدایت کے مطابق صحیح رخ پر آپ نے محنت فرمائی، اسی کے نتیجے میں مکے میں فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے۔ 8 سال پہلے مجبور کیے گئے نکلنے کے لیے اور اس حالت میں نکلے کہ بیت اللہ میں بت بھرے ہوئے تھے۔ 8 سال کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے تو آپ نے اللہ کے گھر کو بتوں سے پاک کیا، بتوں سے خالی کیا اور اللہ کی توحید کا قیام، اللہ کی توحید کے عقیدے کو وہاں مضبوط کیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکلنا، پھر وہاں واپس آنا، اللہ کی توفیق
और सही रुख पर मेहनत के नतीजे में हुआ। अल्लाह ताला ने दुनिया को असबाब की जगह बनाया है, दुनिया दारुल असबाब है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों को यहाँ सही असबाब इस्तेमाल करने की हिदायत दी है, और ये कानून बताया है, ये उसूल बयान किया है, इन्नल्लाह ला युगयिरु मा बिकौमिन हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक कोई कौम खुद अपने हालात को बदलने के लिए तैयार नहीं होती, अल्लाह ताला उस कौम के हालात को नहीं बदलता है। आज हम जिन हालात से दो चार हैं, और मुल्क में अभी दो दिनों के अंदर जो हालात रोनुमा हुए हैं, उससे यकीनन हर मुसलमान का दिल गमगीन है। लेकिन मेरे भाइयों, वो लोग जो ईमान का सही जायका चखते हैं और जिनके दिल में सही ईमान होता है और दीन की तरफ सही तौर पर रुख करते हैं और सही तदबीरों को इस्तेमाल करते हैं, वो कभी हालात से मायूस नहीं होते। कौमों की ज़िंदगी में बड़े बड़े हादसात और वाक़यात रोनुमा हुए हैं, कौमों ने उरूज भी हासिल किया है, जवाल भी हासिल किया है, कौमों को उरूज भी हुआ है और जवाल भी हुआ है। उरूज और जवाल इस वक्त में, इस दौरानिए में कौम ने क्या मेहनत की है, क्या रुख अपनाया है, कौन सी हिकमतें इख्तियार की हैं, कौन सी तदाबीर इख्तियार की हैं, इन पर उरूज और जवाल का इन्हिसार है। उरूज तरक्की वो कौमें करती हैं जो सही मेहनत पर रुख करें, सही रुख पर मेहनत करें और सही ढंग से तदब्बुर करें, हिकमत इख्तियार करें और अल्लाह ताला के दीन की तरफ सही माना में रुख करें। वो कौमें उरूज पर जाती हैं, तरक्की और कामरानी हासिल करती हैं, और वो कौमें जिनसे खताएं होती हैं, जिनकी मेहनत तो होती है लेकिन मेहनत सही रुख पर नहीं होती, मेहनत में कहीं ना कहीं कोई कमी रहती है, तो वो कौमें फिर जवाल का शिकार होती हैं। लेकिन एक मुसलमान को कैसे ही हालात हों, कैसी ही सूरत हाल हो, कैसी ही तंगी हो और कैसे ही परेशानियों का सामना हो, अल्लाह ताला की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना चाहिए, बल्कि अपने आप को दुरुस्त करने के लिए कोशिश करनी चाहिए, अपनी इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए, इनफरादी इस्लाह भी और इज्तमाई इस्लाह भी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे लिए हिदायत नाजिल की हुई है, अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत पहुंची हुई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमारे सामने है, और अल्लाह ताला का ये उसूल है, कुरान करीम में बयान किया है, वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास, हम लोगों के दरमियान दिनों को अदलते बदलते रहते हैं, दिन लोगों के दरमियान बदलते रहते हैं, आते और जाते रहते हैं, इसलिए आज ये दिन है कल नहीं रहेंगे। अगर हम सही रास्ते पर चलेंगे, सही रुख इख्तियार करेंगे, सही हिकमत के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे, सही मंसूबा बंदी करेंगे, तो ये दिन फिर तब्दील होंगे, ये दिन जो मायूसी के हैं ये तब्दील होंगे खुशी और मुसर्रत में, ये तब्दील होंगे उरूज और तरक्की में। लेकिन मेरे भाइयों, ज़रूरत है इस बात की कि हम इन तमाम हालात से इबरत हासिल करें, नसीहत हासिल करें, मायूसी का शिकार ना हो। हमारा यकीन है कि कामयाबी और कामरानी ईमान वालों के लिए है, वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन। लेकिन मेरे भाइयों, ये कामयाबी इसी तरह हमारे दामन में नहीं टपकेगी जैसे पका हुआ फल पेड़ से गिर जाता है, इस तरह ये कामयाबी नहीं मिलेगी, बल्कि ये दुनिया दारुल असबाब है, असबाब इख्तियार किए बगैर और बेहतर असबाब इख्तियार किए बगैर ये तमन्ना और ये आरजू बेसूद है। अकलमंद लोग वो हैं जो माजी के गम या मातम में नहीं, माजी गुजरा हुआ ज़माना, हाल मौजूदा ज़माना, तो
अक्लमंद लोग कौन हैं जो अपने हाल को माजी के गम और मातम में नहीं गुजारते हैं बल्कि आगे आने वाले वक्त के लिए मुस्तकबिल के लिए मंसूबाबंदी करते हैं, मुस्तकबिल के लिए अच्छी तदबीरें इस्तेमाल करते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। दुनिया में दो तरह के लोग हैं, एक गालिब होता है, दूसरा मगलूब होता है। जो मगलूब हो जाता है उसके मगलूब होने की ये वजह हमेशा नहीं होती है कि दूसरा ग्रुप ताकतवर है, नहीं, कभी कभी अपनी कमज़ोरियों की वजह से भी आदमी मगलूब होता है। तो आज हम अपनी कमज़ोरियों को तलाश करें, अपने नकायस को तलाश करें, अपनी कमियों को तलाश करें और अपना मुहासबा करें। जब सूरज ग़ुरूब होता है तो दो आदमी सूरज को देख रहे हैं, एक आदमी कहता है कि दिन ख़त्म हो रहा है, रोशनी जा रही है, अंधेरा आ रहा है। दूसरा आदमी कहता है नहीं, ये जो ग़ुरूब हो रहा है सूरज, ये कुछ ही देर के बाद रोशनी का पता देता है, इसके पीछे रोशनी है, ये जब कुछ घंटों के बाद फिर तुलू होगा तो रोशनी होगी। तो लोगों के अफकार व ख्यालात मुख्तलिफ होते हैं लेकिन नतायज किस अंदाज में लोग निकालते हैं, हमें इस पर गौर व तदब्बुर करने की ज़रूरत है। दुनिया की तारीख आप पढ़ें, किसी शहर में किसी कस्बे में मुसलमानों को रहने नहीं दिया गया, एक एक इलाके से मुसलमानों को निकाला गया, लेकिन उसके बाद आज क्या सूरत हाल है? यूरोप के तमाम ममालिक में मुसलमान मौजूद हैं, यूरोप के तमाम ममालिक में इस्लाम की दावत का काम बहुत ज़ोर व शोर के साथ हो रहा है, यूरोप के लोग इस्लाम को कबूल कर रहे हैं। तो सही मनसूबाबंदी हो, सही तदबीरें हों, सही हिकमत अमली हो तो उरूज मिलता है, तरक्की मिलती है, खोया हुआ मकाम वापस आता है। तो यूरोप में बसने वाले लोगों ने सही मनसूबाबंदी की, दावत के काम को मुनज़्ज़म किया, अपनी अमली ज़िंदगी को बेहतर बनाया और सही और असल इस्लाम की तरफ अपना रुख किया। तो आज वही लोग हैं कि जो गिरजा खरीद कर मस्जिदों में तब्दील करते हैं, जहां बेशुमार गिरजाघर मस्जिदों में तब्दील हो गए, पूरी पूरी कम्युनिटी, पूरे पूरे इलाके इस्लाम में दाखिल हुए और वहाँ जो गिरजा था उसे लोगों ने मस्जिद में तब्दील कर लिया। तो ये तारीख है यूरोप की। रशिया की तारीख को आप पढ़ें, रूस की तारीख को पढ़ें, 70 सालों तक अल्लाह ताला का नाम लेना जुर्म था, दो नस्लें बर्बाद हो गईं, बच्चे अपने दादा को एक बिल्कुल तंग गुफा में और तंग इलाके में बैठे एक किताब पढ़ते हुए देखते थे कि हमारा दादा कोई किताब पढ़ रहा है, बहुत छुपकर बहुत खुफिया अंदाज में ये हालात थे। लेकिन अल्लाह ताला ने तब्दीली की हवा चलाई, हालात तब्दील हुए, मुस्लिम रियासतें आज़ाद हुई और आज रूस में अल्लाह का नाम लेने वाले बेशुमार लोग हैं, आज वहाँ मस्जिदें आबाद हैं, आज वहाँ कुरान करीम की तिलावत हो रही है, आज मुसलमानों की बड़ी तादाद है, मुस्लिम हुकूमतें हैं, मुस्लिम रियासतें हैं। तो मेरे भाइयों, हालात से कभी गमगीन नहीं होना चाहिए, हालात से कभी मायूस नहीं होना चाहिए, हमें अपना एहतसाब करना चाहिए कि जो कुछ हो रहा है हमारे अंदर क्या क्या कमियां हैं, क्या नकाइस हैं जिनकी वजह से हमें आज ये सब कुछ देखना पड़ रहा है। हम अपने रुख को सही कर लें, अपने अमल को दुरुस्त कर लें, अपने अकीदे को दुरुस्त कर लें, एक अच्छे और सच्चे मुसलमान बने और इस्लाम की दावत का सही माना में काम करें, इस्लाम लोगों तक पहुंचाएं, मोहब्बत का पैगाम पहुंचाएं। हालात तब्दील होंगे, हालात बदलेंगे और हालात एक से नहीं रहा करते। जो कौमें सही रुख पर चलती हैं, अच्छे अंदाज में मनसूबाबंदी करती हैं, अच्छे अंदाज में अपने लिए लाहिये अमल तैयार करती हैं, वो कौमें तब्दील होती हैं, उनके हालात बदलते हैं और वो जवाल से उरूज की तरफ जाती हैं। मेरे भाइयों, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नमा अल उस्र युसरा,
हर सख्ती के बाद आसानी है। فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, फिर हर सख्ती के बाद आसानी है। और उसके बाद अल्लाह ने फरमाया फ़ैज़ा फ़रक़्त फ़ंसब वइला रब्बिका फ़र्गब, लिहाजा जब तुम फारिग हो जाओ, इबादत की मुशक्क़त में लग जाओ और अपने रब ही की तरफ रागिब हो, यानी अल्लाह की तरफ रुजू, अल्लाह की तरफ रग़बत, सही अकीदे को इख्तियार करना, सही अमल को इख्तियार करना, सही मनसूबाबंदी अपनाना और सही मनसूबाबंदी करना, ये हमारा काम होना चाहिए। हम तालीम के मैदान में काम करें, हम फलाही काम करें, कोई मुसलमान बच्चा तालीम से महरूम न रहे, इसका मंसूबा बनाएं, इसकी कोशिश करें कि हम इस मुल्क में तालीम के मैदान में किसी से पीछे न रहें, हम इस मुल्क में कारोबार के मैदान में किसी से पीछे न रहें, हमारे अपने हस्पताल हों, हमारे अपने स्कूल हों, हमारे अपने कॉलेजेस हों, हमारे अपने तरबियती दरसगाहें हों, ये काम करने का, ये काम है करने का। पूरी कौम को तमाम चीज़ों से तवज्जो हटाकर, तमाम मामलात से अलग होकर, तमाम सियासी उतार चढ़ाव से दूर होकर, तमाम नारेबाजियों से अलग होकर, तमाम जज्बातियत से अलग होकर, इस पर फोकस करना चाहिए कि हमें तालीम पर काम करना है। तालीमी इदारे खोलने हैं, हस्पताल खोलने हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज खोलने हैं, तरबियती दरसगाहें खोलनी हैं, अपने नौजवानों की अच्छी तरबियत करनी है और अपनी कौम को, अपनी नस्ल को इस तनज़ुली के गढ़े से निकालना है और तरक्की की राह पर लगाना है। दुनिया में जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, असबाब का इस्तेमाल ज़रूरी है। अल्लाह ने असबाब बनाए हैं और दुनिया दारुल असबाब है। असबाब जो लोग सही इख्तियार करते हैं, सही असबाब को इख्तियार करते हैं, अल्लाह उन कौमों की मदद करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन कौमों के का ताउन करता है, उनके साथ होता है। तो इसलिए मेरे भाइयों, हम तो अल्लाह के मानने वाले हैं, हम तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, हमने हमारी तारीख ने बहुत कुछ देखा है, बड़ी मुशक्क़तें देखी हैं, बहुत दुश्वारियां देखी हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कुछ सहा है। इसलिए ये हालात मुसलमानों के लिए नए नहीं हैं, इन हालात में हौसले को बुलंद रखना चाहिए, हिम्मतों को बुलंद रखना चाहिए और सही असबाब इख्तियार करते हुए सही मनसूबाबंदी इख्तियार करें और अल्लाह से मदद तलब करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तैयबा में तमाम तर दुश्वारियों का मुकाबला सही असबाब और सही रुख इख्तियार करके किया, अमल असबाब को इख्तियार किया और अल्लाह से दुआ की, असबाब को इख्तियार किया और अल्लाह के आगे हाथ फैलाए। तो इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह ताला के इस फरमान को अपने सामने रखें कि या इबादिल्लज़ीन असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए कि वो मेरे बंदे जो अपनी जानों पर जुल्म करते हैं मायूस ना हो, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह की रहमत बहुत वसी है, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ, बिला शुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाहों को माफ़ फरमाने वाला है, ख़ताओं को माफ़ फरमाने वाला है, इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम, बिला शुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन सबसे बड़ा बख्शने वाला और सबसे बड़ा रहम करने वाला है। इसलिए मेरे भाइयों, हमें जो काम करना है उसको करें, जो करने के काम हैं उन पर तवज्जो दें और उनके लिए अपने आप को फारिग करें, अपने वक्त को फारिग करें, अपनी सलाहियतों को फारिग करें, अपने पैसे को उस पर खर्च करें, अल्लाह ताला यकीनन हालात तब्दील करेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तरक्की और कामरानी अता फरमाएगा। अल्लाह ताला हम सबका हामी व नासिर हो। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू